हेलो एवरीवन, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल मंत्रा में। फ्रेंड्स, रिसेंटली हमने अमेजोन से एक मैकेनिकल कीबोर्ड और माउस का कॉम्बो ऑर्डर किया है और वो कॉम्बो हमें कल ही रिसीव हुआ है। दोस्तों, कुछ इस तरह के अमेजोन के पैकिंग में आता है रेड गियर का कीबोर्ड और माउस का कॉम्बो, और आज के इस वीडियो में हम आपके लिए इसी की डिटेल अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाले हैं। दोस्तों, देख सकते हैं आप, कुछ इस तरह के पैकिंग में आता है रेड गियर का मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड एंड माउस का कॉम्बो। चलिए फटाफट से इसको ओपन करते हैं। अमेजोन की पैकिंग के अंदर हमें मिलता है एक माउस, ये है कीबोर्ड और ये है इसका बिल। चलिए इसको साइड रखते हैं। दोस्तों, अमेजोन की पैकिंग से बाहर निकालने के बाद कुछ इस तरह का दिखता है रेड गियर का ये कॉम्बो। सबसे पहले बात करते हैं रेड गियर की तरफ से आने वाले इस गेमिंग माउस की, जिसका मॉडल नंबर है A15, यहां पर आप देख सकते हैं। और ये माउस आता है एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी की ब्रेडेड केबल के साथ में। और रेड गियर के इस गेमिंग माउस में जो DPI रेंज आपको मिलती है वो मिलती है बिटवीन 1000 to 6400, और साथ ही साथ इस माउस में आपको LED लाइट है वो भी देखने को मिल जाती है। चलिए फटाफट से बॉक्स में से माउस को बाहर निकालते हैं और आपको दिखाते हैं। माउस के इस बॉक्स में सबसे पहले हमें मिलता है एक रेड गियर का स्टिकर। इसको आप अपने कीबोर्ड पर लगा सकते हैं। और ये है रेड गियर का गेमिंग माउस, जो कि बहुत ही कूल व्हाइट और ब्लैक कलर के कॉम्बिनेशन के साथ में आता है। दो बटन आपको यहाँ पर लेफ्ट साइड में देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा दो बटन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। और ये है इसका स्क्रॉलिंग व्हील, साथ ही साथ बहुत ही बढ़िया क्वालिटी की ब्रेडेड USB केबल, और काफी अच्छी लेंथ है इसकी। आप देख सकते हैं कितना कूल लग रहा है ये, वाह। चलिए इसको साइड रखते हैं और बात करते हैं कीबोर्ड की। सबसे पहले कीबोर्ड के इस बॉक्स को ओपन करते हैं। यहाँ पर इसकी सील है, इसको काटते हैं सबसे पहले। इसके बाद कीबोर्ड को निकालते हैं बॉक्स से बाहर। बॉक्स के अंदर सबसे पहले हमें मिलती है इसकी यूजर मैनुअल बुक। यहाँ से आप कीबोर्ड के बारे में पूरी जो डिटेल है वो देख सकते हैं और सीख सकते हैं कीबोर्ड को प्रॉपर्ली यूज करना, चलाना। इसके अलावा ये है रेड गियर का एक और स्टिकर। इनको साइड रखते हैं और कीबोर्ड को निकालते हैं बाहर। दोस्तों, पैकेट में से बाहर निकालने के बाद कुछ इस तरह का दिखता है ये रेड गियर का गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड, और काफी हैवी है ये। जब आप इसको फर्स्ट टाइम अपने हैंड में होल्ड करेंगे तो आपको फील होगा, क्योंकि ये फुली मेटल मेड कीबोर्ड है। और इस कीबोर्ड में आपको टोटल 104 डिफरेंट कीज मिल जाती हैं, और सारी कीज यहाँ पर एंटी घोस्ट फीचर्स के साथ में आती हैं। इट मीन्स जब भी आप इस कीबोर्ड के थ्रू गेमिंग करेंगे या फिर कोई कंप्यूटर वर्क करेंगे तो दो बटन एक साथ दबने के चांसेस बहुत कम होंगे। इसके अलावा दोस्तों, रेड गियर के इस कीबोर्ड में आपको 22 डिफरेंट LED लाइट के जो फीचर्स हैं वो मिल जाते हैं, और कीबोर्ड का जो लुक है काफी जबरदस्त लग रहा है। यहाँ पर लिखा हुआ है रेड गियर, आप देख सकते हैं। और बैक साइड में यहाँ पर आप कीबोर्ड का जो मॉडल नंबर है वो देख सकते हैं, MK853 ब्लू शैडो ब्लेड, ये है इसका मॉडल नंबर। और रेड गियर के इस कीबोर्ड को जब आप अपने डेस्क सेटअप में रखते हैं और वहां पर यूज करते हैं तो यहां से आप कीबोर्ड की जो हाइट है उसको एडजस्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, रेड गियर के इस गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड में आपको आपकी सुविधा के लिए एक डीअटैचेबल रिस्ट सपोर्ट का ऑप्शन मिल जाता है। कुछ इस तरह के पैकिंग में ये आता है, आप देख सकते हैं। ये है वो सपोर्ट, इसको आप कुछ इस तरह से यहां पर इस कीबोर्ड के साथ में अटैच कर सकते हैं। और अटैच करने के बाद ये कुछ इस तरह से यहां पर कनेक्ट हो जाता है, आप देख सकते हैं। और अगर आपको इसकी जरूरत नहीं है तो आप इसको डीअटैच भी कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, रेड गियर के इस गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड के ऊपर आपको एक मीडिया कंट्रोल का नॉब बटन देखने को मिल जाता है। इसके थ्रू आप डायरेक्टली अपने कंप्यूटर में चल रहे ऑडियो गाने या फिर वीडियो गाने को यहीं से पॉज एंड प्ले कर सकते हैं, और साथ ही साथ जो गाने हैं, जो वॉल्यूम है उसको भी कम ज्यादा कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब फटाफट से रेड गियर के इस गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड और माउस को अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करते हैं और आपको इसके बारे में और डिटेल में बताते हैं।
दोस्तों फिलहाल हमने रेड गियर के इस मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड एंड माउस के कॉम्बो को डायरेक्टली अपने कंप्यूटर के साथ में कनेक्ट कर दिया है। और फर्स्ट टाइम जब आप इसको अपने कंप्यूटर के साथ में कनेक्ट करते हैं, इसको यूज करते हैं, तो आपको इसको यूज करने के लिए ना ही कोई ड्राइवर की जरूरत पड़ती है, ना ही कोई सॉफ्टवेयर की, क्योंकि ये कॉम्बो प्लग एंड प्ले फीचर्स के साथ में आता है। तो आप डायरेक्टली इसको कनेक्ट कर यूज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों रेड गियर के इस मैकेनिकल कीबोर्ड में आपको टोटल 16 डिफरेंट एलईडी लाइट के मूड देखने को मिल जाते हैं, जिनको आप अपने सुटेबिलिटी के अकॉर्डिंग फंक्शन प्लस इस की के साथ में चेंज कर सकते हैं, कुछ इस तरह से। और बहुत अच्छी क्वालिटी है इन कीज की, काफी क्लिकी कीज हैं ये, आप देख सकते हैं। एक बार नाइट मोड में हम आपको दिखाते हैं किस तरह से ये चेंज होती है। दोस्तों रेड गियर के इस कीबोर्ड में आपको कुछ इस तरह के टोटल 16 डिफरेंट एलईडी लाइट के मूड देखने को मिल जाते हैं, जो कि काफी अच्छा लुक देते हैं आपके डेस्कटॉप सेटअप को, आप देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप रेड गियर के इस कीबोर्ड की जो लाइट की ब्राइटनेस है और स्पीड है उसको भी कम ज्यादा कर सकते हैं। उसके लिए आपको फंक्शन की के साथ में अप डाउन और लेफ्ट राइट एरो का यूज करना होगा। चलिए आपको कुछ डेमो दिखाते हैं। अगर आप फंक्शन की के साथ में डाउन एरो यूज करते हैं तो इसकी लाइट की जो ब्राइटनेस है वो कम हो जाती है, और इसी तरह से अगर आप फंक्शन की के साथ में अप एरो को यूज करते हैं तो इसकी लाइट की जो ब्राइटनेस है वो बढ़ जाती है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। इसी तरह से अगर आप फंक्शन की के साथ में लेफ्ट एरो को यूज करते हैं तो इसकी लाइट की जो स्पीड है वो कम हो जाती है, और इसी तरह से अगर आप राइट एरो को यूज करते हैं तो इसकी लाइट की जो स्पीड है वो बढ़ जाती है, कुछ इस तरह से। दोस्तों काफी जबरदस्त और डिफरेंट फीचर्स के साथ में आता है ये मैकेनिकल कीबोर्ड। इसके अलावा भी रेड गियर के इस कीबोर्ड एंड माउस में आपको बहुत सारे डिफरेंट फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आप डायरेक्टली इस कीबोर्ड की हेल्प से ही अपना जो कंप्यूटर का विंडो है उसको लॉक कर सकते हैं फंक्शन प्लस विंडो बटन के साथ में। इसके अलावा इस कीबोर्ड को आप डायरेक्टली लॉक कर सकते हैं फंक्शन प्लस F12 बटन के साथ में। इसके अलावा भी दोस्तों आप रेड गियर के सॉफ्टवेयर को डायरेक्टली अपने कंप्यूटर में डाउनलोड कर इस रेड गियर के कीबोर्ड और माउस की जो लाइट्स हैं, जो इसकी स्पीड है, उसको भी रीऑर्गेनाइज कर सकते हैं, कस्टमली चेंज कर सकते हैं, वो भी काफी अच्छा फीचर्स है। दोस्तों अकॉर्डिंग टू अस रेड गियर का ये कीबोर्ड एंड माउस का कॉम्बो बेस्ट है उन लोगों के लिए जो ज्यादा टाइपिंग का वर्क करते हैं, कंप्यूटर वर्क करते हैं या फिर गेमिंग करते हैं। अगर आप इस कीबोर्ड एंड माउस के कॉम्बो को बाय करना चाहते हैं तो इसका जो बेस्ट बाय लिंक है हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहां पर जाकर आप इसको बाय कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको रेड गियर के कीबोर्ड और माउस के कॉम्बो का अनबॉक्सिंग और रिव्यू वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए इसको अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर के साथ। और दोस्तों अगर आपको इस कॉम्बो के रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, कोई कंफ्यूजन है, तो फटाफट से वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में आप हमें अपना जो क्वेश्चन है, अपनी जो क्वेरी है, अपनी जो कंफ्यूजन है उसको पूछ सकते हैं। हम उसका आंसर करने की पूरी कोशिश करेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।